आईसीयू मींस इंटेंसिव केयर यूनिट, और ये यहाँ पेशेंट ही मोस्टली वो आते हैं जो बहुत सीरियस क्रिटिकल, जिनका सांस लेने में मसला, जिनके दिल जो है वो काम नहीं कर रहा, जो बेहोश हैं, या फिर जिनको बहुत ज़्यादा सेप्सिस हो गया, उसके जो इन्फेक्शन फैल गया पूरी बॉडी में, उसका दिल की ब्लड प्रेशर बहुत लो है, दिल की धड़कन नहीं आ रही, तो इस जो बहुत क्रिटिकल पेशेंट है उनके लिए हम बेसिकली हम आईसीयू में पेशेंट जो है उनको इधर लेके आते हैं और उनको ट्रीट करते हैं। तो ये अब मैं कुछ जो गैजेट्स हैं, मशीन है जो बेसिक हम यूज़ करते हैं आईसीयू में, और मैं आपको ये ओवरव्यू देने लगा हूँ इनका। तो ये देखें, सबसे पहले ये मॉनिटर है, इसको हम जो इसमें मॉनिटरिंग की जाती है ब्लड प्रेशर की, अब हमारी ईसीजी चल रही होती है, इसमें ब्लड जो उसके ऑक्सीजन लेवल, पेशेंट का सांस वो आ रहा होता है। इसके अलावा इसमें आपके जो प्रेशर्स हैं वो, और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें डिटेल में ये बताता है हमें, और उसकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है माशाल्लाह। तो ये हमें बताता है। ये साथ इमरजेंसी ट्रे है, इसमें मेडिसिन है जो हम इमरजेंसी मेडिसिन यूज इसको कहते हैं हम, जिसमें दिल को जो ज़्यादातर दिल की ब्लड प्रेशर की मेडिसिन है जो हम उसको ऊपर लेके आते हैं, जो ब्लड प्रेशर और दिल की जो धड़कन है उसके लिए। ये हमारे इन्फ्यूजन पंप इन्फ्यूजन हैं, इसमें हम मेडिसिन डालते हैं, और ये एक बहुत मकदार के मतलब जो एक स्पेसिफिक जो उसकी मकदार है उस लिहाज से पुश करते हैं पेशेंट के अंदर, जो वेन के अंदर। तो इस ये काफ़ी एक्सपेंसिव और इनका बहुत एक न एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ये हमारा बेड, इलेक्ट्रिक बेड इसको बोलते हैं हम, ये लेटेस्ट बेड है। इसमें इसकी डिफरेंट पोजीशन और इसकी जो काफ़ी ज़्यादा इसके फंक्शंस हैं, इंशाल्लाह वीडियो में मैं इस डिटेल में सिंगल इसको बताऊंगा। ये, जी हाँ, ये क्या है, ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़, और आपने सुनी भी होगी, जिसको हम बोलते हैं वेंटिलेटर, या मसनूई सांस वाली मशीन। जो पेशेंट अपना आप छोड़ जाते हैं बिल्कुल और सांस नहीं ले सकते, उनके लिए ये ओवरकम करता है, और पूरा जो उसका लंग्स का, फेफड़ों का जो काम है, ये अपना सरंजाम देता है। और ये जो हमारी जो सैचुरेशन है सारी ब्लड की, जो ये करता है, और हमारे जो ऑर्गन्स हैं, हमारे पेशेंट को जिंदा रखता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके डिफरेंट मूड हैं कि पेशेंट आया थोड़ी बहुत एफर्ट कर रहा है तो हम डिफरेंट मूड पे डालते हैं, अगर पेशेंट जो है वो बिल्कुल नहीं एफर्ट कर रहा तो फिर हम इसको डिफरेंट मूड है इसके। इंशाल्लाह एक वीडियो में स्पेसिफिकली इसकी वीडियो मैं इस पे एक लेक्चर दूंगा, जिसमें आपके सारे इसको मूड्स और वो सारी चीज़ें बताऊंगा। जी हाँ, ये आपने सुना होगा कि हमें जो बिजली के झटके, शॉक दिया है पेशेंट को, उसको डिफिब किया है, कार्डियोवर्जन की, या हम डिफरेंट नाम सुनते हैं। ये ऐसी मशीन है जिससे हम करंट देते हैं, और जो जब दिल की धड़कन जो है वो बेतरतीब हो जाती है और अनकंट्रोल्ड फैशन में होती है, तो फिर हम इसको यूज़ करते हैं और एक उसको नॉर्मल रिदम में लेके आते हैं। तो बहुत कॉमनली यूज़ होता है ये कार्डिक सेंटर में, कार्डिक आईसीयू में, कार्डियोलॉजी में, सीसीयू में। तो इसका बहुत इम्पोर्टेंट फंक्शन है। इसके अंदर भी एक इमरजेंसी ट्रे होती है, इसमें मेडिसिन वो यूज़ करते हैं, वो दिल की जो अगर रवानगी को या ब्लड प्रेशर को ऊपर नीचे करने के लिए। आईसीयू, इंटेंसिव केयर यूनिट, आपने अक्सर देखा होगा, स्पेशली ये जो कोविड का हमारा पीरियड गया है लास्ट 2-3 इयर्स, उसमें आईसीयू बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया, और इसकी शॉर्टेज भी थी बेड्स, क्योंकि आईसीयू एक लिमिटेड जो उसकी जो कैपेसिटी है बेड्स की वहाँ होती है, तो बहुत ज़्यादा वो शॉर्टेज थी बेड्स की, और जो वेंटिलेटर स्पेशली जो सांस वाली जो मशीन मशीन है उसकी। तो इसलिए हर कोई जानता है कि आईसीयू की क्या इंपॉर्टेंस है और क्यों पेशेंट वहां रखा जाते हैं। और इस डिफरेंट टाइप्स के आईसीयू आपने देखे होंगे लिखे हुए, जिसमें एन आईसीयू, पीड्स आईसीयू, फिर जो कार्डिक आईसीयू, आईसीयू, सीसीयू, ये डिफरेंट नाम है। इनकी जो क्लासिफिकेशन या कैटेगराइजेशन की गई है, ये अकॉर्डिंग टू पेशेंट की जो एज, एक तो ये फैक्टर है, और सेकंड ये कि पेशेंट की जो नोयत है बीमारी की उस लिहाज से। जो एनआईसीयू में बेसिकली बच्चों के लिए, जो बच्चे पैदाइश से लेके 1 माह तक जो रखे जाते हैं, उसमें जो स्टार्टिंग में जिन बच्चों की जो जिनकी एज कम होती है, जो अर्ली प्रीमेच्योर डिलीवरीज हो जाती हैं वक्त से पहले, उन बच्चों में, या फिर जो बच्चों की जो कोई सांस का मसला है, या फिर जो बच्चों फिट्स जिसको झटके वगैरह लगते हैं,
जो जिनको निमोनिया का मसला है या सेप्सिस का मसला, वो डिपेंड करता है कि पैदाइश के बाद क्या क्या मसाइल जो बच्चे को होते हैं, उस लिहाज से फिर उसको हम पीड्स आईसीयू में शिफ्ट करते हैं। वहाँ स्पेशली बच्चों के लिए वो एक जो टीम है स्पेशल पीड्स की, वो उसको डील करती है और बहुत जो है वो क्लोज मॉनिटरिंग की जाती है। इसके अलावा पीड्स आईसीयू जो है वो एक माह से लेकर तकरीबन 12 जो साल तक, वहां तक बच्चे पीड्स आईसीयू में, बच्चों का जो आईसीयू उसमें रखे जाते हैं। उसके बाद अडल्ट आईसीयू में आ जाते हैं, फिर कार्डियक आईसीयू, फिर जो हमारे सीसीयू है, जनरल आईसीयू है। तो ये इतना क्रिटिकल जो है वो एनवायरनमेंट और पेशेंट वहाँ आईसीयू में पाए जाते हैं कि आपने, अगर आपका कहीं एज ए आप पेशेंट के साथ या फैमिली में या कहीं आपने देखा होगा कि आईसीयू में जो दाखिला है वो बहुत रिस्ट्रिक्ट किया जाता है, उसमें बहुत पाबंदी लगाई जाती है कि जैसे आम वार्ड्स में या इमरजेंसी में एक बल्क की शक्ल में कोई 8-10 पेशेंट के साथ लोग चले गए, वो वहाँ ऐसा पॉसिबल नहीं है कि वहाँ ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाता है कि वहाँ जो मेन हमारा जो फोकस होता है, जो इतने जो विजिलेंट सब लोग होते हैं, जो स्टाफ है आईसीयू का, इंक्लूडिंग जो इंचार्ज है उसका, कि वहाँ पीस और फोकस किया कि हमारा पेशेंट की जो केयर है, मेडिकेशन, उसकी जो मॉनिटरिंग है, क्लोज मॉनिटरिंग वो की जाए, उसकी मिनट टू मिनट, और उसकी जो मेडिकेशन है वो इवन कि उसके हर चीज़ का ख्याल, उसकी मूवमेंट्स भी जो मैटर करती हैं आईसीयू में पेशेंट्स की, और जो दिल चलाने वाली अद्वियात है वो ज़्यादा, और जो वेंटिलेटर है, वेंटिलेटर पे इंशाल्लाह मैं लेक्चर दूंगा जो सेपरेटली, जो उसमें सांस वाली मशीन है उसका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और इसके अलावा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मशीन या गैजेट्स हैं वो जो हम यूज़ करते हैं उसमें, तो फिर कभी वो कोई न्यू, जब हम कोई ऐसा कोई पेशेंट आता है तो उस लिहाज से हम जो गैजेट यूज़ करते हैं, तो इंशाल्लाह मैं वैसे वीडियो जो है वो आपको शेयर करूंगा। अगर कोई नया रेयर जो केस, रेयर केस आते हैं उसमें हम रेयर कुछ ऐसी जो इक्विपमेंट है वो यूज़ करते हैं। तो अगर आपने कोई ऐसी चीज़ देखी हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो ये मकसद ये था कि इसके चार्जेस इतने ज़्यादा क्यों होते हैं, जो अक्सर जो पेशेंट कहते हैं कि पेशेंट के टेंडर के डॉक्टर साहब वो इतने महंगा क्यों है ये, क्योंकि वहाँ जो मेडिसन और जो स्टाफ है वहाँ का, एक बेड पे एक जो स्टाफ नर्स वो होती है, वो देखती है, और डॉक्टर्स की तादाद भी ज़्यादा होती है, और वो ट्रेन डॉक्टर होते हैं, स्पेशलिस्ट के, उनको हर चीज़ जो वो जो अकॉर्डिंग टू पेशेंट जो कंडीशन है उस लिहाज से वो उसको करते हैं, मैनेज करते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा चीज़ें मैटर करती हैं, इसलिए उसके जो चार्जेस हैं, और लिमिटेड बेड, और जो मशीनें लेटेस्ट जो मॉडर्न इक्विपमेंट है वो यूज़ किए जाते हैं, तो उसकी प्राइस भी ज़्यादा है, तो फिर उस लिहाज से वो चार्जेस भी ज़्यादा। लेकिन अक्सर पेशेंट ये कंप्लेन करते हैं या अटेंडेंट के, भाई वो डॉक्टर साहब कह रहे थे इसको आईसीयू की ज़रूरत है, इसका ऑपरेशन से, इसलिए ऑपरेशन फ्री करेंगे अगर आईसीयू अवेलेबल बेड है, वेंटिलेटर अवेलेबल है। तो प्राइवेट में भी मोस्टली यही कहते हैं, तो वो पेशेंट या पेशेंट के अटेंडेंट ये सोचते हैं कि डॉक्टर में भी पैसे कमाने के लिए प्राइवेट सेटअप में, और इसलिए कह रहे हैं। तो ऐसी कोई बात नहीं है, पेशेंट की कंडीशन को असेस किया जाता है। पेशेंट को अगर 1% भी डॉक्टर को लगता है कि पेशेंट को आईसीयू या वेंटिलेटर की जरूरत है, तो डॉक्टर रिस्क नहीं लेता, क्योंकि जो पेशेंट की जिंदगी है वो ही इम्पोर्टेंस है, वो ही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, सबके लिए। तो वो फर्स्ट है, पेशेंट केयर फर्स्ट है, कि अगर पेशेंट को हम उसकी जो लाइफ से कंप्रोमाइज नहीं कर सकते, इसलिए डॉक्टर भी जो है वो सेफ साइड पे रहता है कि पेशेंट को पहले आईसीयू बेड या वेंटिलेटर रेंज हो, तो उसके बाद फिर जो भी ये प्रोसीजर करना है। देखिए मैंने बताया कि इतनी इंपॉर्टेंस है कि इमरजेंसी में कोई पेशेंट आता है, वो दिल का हो, दिमाग का, एब्डोमेन का, गुर्दों का, कैंसर का, तो वो यही कहते हैं कि पेशेंट, अगर पेशेंट बेहोश है या फिर वो उसके सांस नहीं ले रहा है या कोई दुश्वारी आ रही है, तो आपने अक्सर देखा होगा जो गवर्नमेंट सेटअप में आते हैं कि वो कॉल्स पे कॉल भेजते हैं आईसीयू में वेंट के लिए, ये वो। तो इसलिए कि वो पेशेंट इतना इंपॉर्टेंट है कि इसलिए हम पेशेंट का इलाज जो है वो आम इमरजेंसी या वार्ड में नहीं किया जा सकता, इसलिए हम उसको रेफर करते हैं टू आईसीयू। जो भी बड़े बड़े ऑपरेशन है, वो दिल का है, दिमाग का है, वो गुर्दों का, इवन के हड्डियों का है, तो जो लोग ट्रोमा के हैं, जिनको एक्सीडेंट के हैं, जिनके सर पे चोट लग गई है, कोई फायर लग गया है या कोई गिर गया है,
तो सब जो स्पेशली जो न्यूरो के पेशेंट है दिमाग, उसमें भी ये देखते हैं कि अगर पेशेंट खुद जो है वो ब्रीथ नहीं ले रहा है या उसके प्रेशर्स नीचे आ रहे हैं, दिल की जो रवानगी है वो नॉर्मल नहीं है, तो फिर सबसे पहले हम यही करते हैं पेशेंट को आईसीयू में शिफ्ट किया जाए, उसको जो भी मेडिकेशन है या वेंट की जरूरत है, जो भी जरूरत है उस लिहाज से उसको जो है वो उसका इलाज किया जाए। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आईसीयू। आईसीयू की मेडिसिन बहुत इंपॉर्टेंट है, महंगी भी है। तो ये चीज़ आपने अपने मुआशरे में आम करनी है। ये वीडियो का मकसद यही है कि जो मिस कम्युनिकेशन या मिसअंडरस्टैंडिंग है, डॉक्टर्स जो हेल्थ वर्कर्स हैं, डॉक्टर्स कम्युनिटी और जो हमारे पेशेंट्स हैं, ये आम जो पब्लिक अवेयरनेस यही है कि ये मत ख्याल करें कि डॉक्टर है वो अपने किसी लालच की बिना पे कह रहा है कि आप जो है उसको पेशेंट को आईसीयू में ले जाएं, ये करें वो करें, अपनी जान छुड़ा रहे हैं। नहीं, क्योंकि वहाँ पेशेंट की जो ज़िंदगी वो इम्पोर्टेंट है सबसे। तो नो डाउट के फाइनेंशियली बहुत मैटर करता है, लेकिन अगर प्राइवेट में अफोर्ड नहीं कर सकते तो गवर्नमेंट सेटअप में है, लेकिन वो भी लिमिटेड है। तो बास्ट टाइम वहाँ काफ़ी ज़्यादा ये देखने को मिला लास्ट 2-3 ईयर्स में कि वो बेड्स कम थे और फिर लोग सफ़र करते हैं। तो ये तो फिर बेड्स की अवेलेबिलिटी, और जब अगर ऑलरेडी कोई पेशेंट सीरियस पेशेंट है तो उसको हटा के हम नए पेशेंट को तो नहीं डाल सकते, तो फिर ये चीज़ें मैटर करती हैं। तो फिर हमारी जो गवर्नमेंट है उसको देखना चाहिए कि अगर इतना पेशेंट लोड आ रहा है तो हम उस लिहाज से जो बेड आईसीयू में बेड्स की अवेलेबिलिटी और बेड्स की, तो फिर ये उनके दर अख्तियार में आती है। लिहाजा ये कि आईसीयू बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ उसकी हर जो मॉनिटरिंग हर किस्म की, आपने देखा होगा वो जो मॉनिटर मैंने दिखाया वीडियो में, वीडियो आपने जो देखी होगी उसमें उसकी पेशेंट्स की दिल की ईसीजी तक, और उसका सांस कितने आ रहा है, दिल की धड़कन कैसे चल रही है, उसके प्रेशर्स, उसका टेम्परेचर, उसका हर चीज़ जो है उसकी वो दिखाई जाती है। और इसके अलावा जो दूसरी मशीनें हैं, गैजेट्स हैं, उसमें भी हम काफ़ी ज़्यादा मदद लेते हैं पेशेंट्स की जो है वो चीज़ें असेस करने में, अंदर से अंदरूनी जो उसकी जो पैरामीटर्स हैं। तो आईसीयू जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए हम ज़्यादा लोगों को इंटर नहीं होने देते। अगर कोई इंटर होगा तो वहाँ बहुत एक मैनर्स के साथ अपने मास्क का यूज़ करें, जो हेड कवर करें, जो शूज़ कवर है वो इस्तेमाल करें, और गोवन भी यूज़ करवाते हैं जो हॉस्पिटल में यूज़ करते हैं। फिर आपने सैनिटाइजर यूज़ करना अपने हैंड्स, और वहाँ ज़्यादा ऊंची ज़्यादा देर आप ठहर नहीं सकते आईसीयू में। प्लस ये वहाँ ऊंची आवाज़ से बात नहीं कर सकते, और मोबाइल और लैपटॉप ये भी अवॉइड किए जाते हैं, उसकी रिस्ट्रिक्शन है कि आप उनको इस्तेमाल नहीं ज़्यादातर नहीं किए जाते। तो ये चीज़ें वो करनी पड़ती हैं, क्योंकि पेशेंट जब हम इन चीज़ों की तरफ आ जाएंगे, तो पेशेंट की जो केयर है या पेशेंट को इतना सीरियस है, तो वो बहुत जो है वो मीनिंग रखता है, और वो किसी तरफ पेशेंट की जो कंडीशन जा सकती है। तो जो डॉक्टर्स हैं उनकी ड्यूटी, नर्स स्टाफ की ड्यूटी बहुत हेक्टिक होती है वहाँ, मतलब पूरी पूरी रात ऐसे खड़े रहते हैं पेशेंट्स के, अगर पेशेंट सीरियस है तो आईसीयू बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसके जो हर लिहाज से आईसीयू जो वो एक पेशेंट केयर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर आपको कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरीज है रिगार्डिंग जो आईसीयू या कोई ऐसी मशीन देखी है आईसीयू में, तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह हम हाजिर हैं। तो होप करता हूँ कि आपको जो इन्फॉर्मेशन आप आगे स्प्रेड करेंगे, और हम अपने जो हेल्थ सिस्टम है उसमें एक अवेयरनेस, बजाय कि उसका इलाज किया जाए, इलाज से पहले अवेयरनेस वो बहुत ज़रूरी है कि जो अवेयरनेस है वो लोगों को होनी चाहिए। तो अगर अवेयरनेस या उनको एजुकेट करके हम बीमारियां या चीज़ें काफ़ी ज़्यादा हम अगर काबू कर सकें, तो मेरे ख्याल में बेहतर है, बजाय कि हम उसको ट्रीट करें या उसका ऑपरेशन करें। तो मुझे इजाज़त दें, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए लेक्चर के साथ, नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।